नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर आयुष मिश्रा। आज हम बात करेंगे ड्राई कफ और इसका इलाज। ड्राई कफ होता क्यों है? ड्राई कफ या सूखी खांसी या इसको अपन बोलते हैं नॉन प्रोडक्टिव कफ। ये कब होता है? नॉन प्रोडक्टिव कफ आपको तब होगा जब आपको पहले से कोई पुरानी बीमारियां हों, जैसे अस्थमा, सीओपीडी या लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन। नॉर्मल कंडीशन में भी आपको ड्राई कफ हो सकता है, उसके कारण आपका गला भी सूख सकता है। अगर आपको ड्राई कफ हो गया तो आपको क्या करना चाहिए? अगर आपको ड्राई कफ हो गया तो आपको डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन नाम का कफ सिरप का सेवन करना चाहिए। अगर आप इसको लेंगे, इसको आपको सुबह, दोपहर, शाम को लेना है। दिन में 3 बार लेना है अगर आपको ज़्यादा कफ है, वरना आप इसको दिन में 2 बार ले सकते हैं। धन्यवाद।